اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. روي عن فاطمة الزهراء سلام الله عليها أنها قال دخل علي أبي رسول الله صلى الله عليه وآله في بعض الأيام وقال لي فاطمة إني لا جد في بدني ضعفا فقلت له إذك بالله يا أبت من الضعف فقال لي فاطمة إتيني بالكساء اليمان وغطيني به قالت فاطمة سلام الله عليها فأتيتم بالكساء وغطيته به فصرت أنظر إليه وإذا الوجه يطلع له نورا كأنه القمر في ليلة تمامه وكماله قالت فاطمة سلام الله عليها فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي أقوب قرة عيني فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك نائم تحت الكساء فأقبل الحسن نوح الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت هذا الكساء قال وعليك السلام يا ولدي قد أذنت لك فدخل الحسن عليه السلام معه تحت الكساء قالت فاطمة سلام الله عليها فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرت فؤادي فقال يا أمه إن يشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله قلت نعم يا بني إن جدك وأخاك تحت الكساء فأقبل الحسين عليه السلام نوح الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا رسول الله أتظن لي أن أدخل معك تحت هذا الكساء قال وعليك السلام يا ولدي قد أذنت لك فدخل الحسين عليه السلام معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بأبي الحسنين علي بن أبي طالب عليه السلام قد أقبل فقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا ابن أم رسول الله فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن أم رسول الله فقلت نعم ها هو مع والديك تحت الكساء فأقبل علي عليه السلام نوح الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أدخل معكم تحت هذا الكساء فقال صلى الله عليه وآله وسلم وعليك السلام يا ولي الله يا علي قد أذنت لك فدخل علي عليه السلام معهم تحت الكساء ثم أقبل فاطمة سلام الله عليها نوح الكساء وقالت السلام عليك يا بتاه السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معكم تحت هذا الكساء فقال وعليك السلام بذاتي ويا قرة عيني يا فاطمة قد أذنت لك فدخلت فاطمة معهم تحت الكساء
فلما اكتملوا جميعا تحت الكساء قال الله تعالى يوم لا يكتي وسبحان السماوات وعزتي وجلالي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مدنية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا خلق يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت القصاء اللهم صل على محمد وآل محمد فقال جبريل عليه السلام يا ربي ومن تحت القصاء قال الله تعالى أهل بيت النبوة وما دن رسالة فاطمة وابوها وبالوها وبنوها فقال جبريل يا رب أتذللي أن حبت الأرض لكم ما هم صادسا قال الله تعالى نام قد سنت لك فهبت الأمين جبريل أكبر لوح القصة فقال السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا من اختاره الله إن الله عز وجل يقرؤك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك بعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدنية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا خلق يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم تحت هذا القصاء فهل تأذن لي أنت يا رسول الله قال نعم قد أذنت لك فدخل جبريل معهم تحت القصاء فقال من الله عز وجل قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا فقال علي عليه السلام يا رسول الله أخبرنا ما لجلسنا هذا تحت القصاء من الفضل عند الله تبارك وتعالى فقال رسول الله صلى الله عليه وآله ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي أجم من شيتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة فهفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي نزم والله فتنا وخاج شيتنا ورب القابة فقال رسول الله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نديا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جم من شيتنا ومحبينا وفيهم مهموم لله وفرج الله هما ولا مغموم لله وكشف الله هما ولا طالب حاجة لله وكذا الله حاجته فقال علي نزم والله خذنا وصعدنا وكذلك شيتنا قادوا وصعدوا في الدنيا والآخرة اللهم صل على محمد وآله الطاهرين وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم إلهي بحق محمد وأنت المحمود وبحق علي وأنت الأعلى وبحق فاطمة وأنت فاطر السماوات والأرض وبحق الحسن وأنت المحسين وبحق الحسين وأنت قديم الإحسان وبحق أئمة تسعة من ولد الحسين عليه السلام استجب دعانا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم قبر زهرا بنا رہے ہیں علی اپنی غربت چھپا رہے ہیں علی قبر زہرا
बना रहे हैं अली अपनी गुरबत छुपा रहे हैं अली क्यों कमर झुक गई है मौला की क्यों कमर झुक गई है मौला की किसकी मैयत उठा रहे हैं अली अपनी गुरबत छुपा रहे वक्त चल की Bye.
चले कैदी बना कर जो अली
छोड़ा नहीं हैदर की अबा का दामन, ताजियानों ने मगर ताजियानों ने मगर मुझसे छुड़ाया बाबा, तेरी उम्मत ने मेरे दर को जलाया बाबा। हाय बैठ कर पढ़ती हूँ मुश्किल से नमाज़े शब भी, बैठ कर पढ़ती हूँ मुश्किल से नमाज़े शब भी, फिर भी अब्बास की खिलकत की दुआ भूली नहीं, जब भी जख्मी हुए हाथों को उठाया बाबा, तेरी उम्मत ने मेरे दर को जलाया बाबा। जख्मी हालत में भी दहलीज से बाहर आई, जख्मी हालत में भी दहलीज से बाहर आई, और अली वलीउल्लाह बचा कर अहद जो मैंने किया, अहद जो मैंने किया था वो निभाया बाबा, तेरी उम्मत ने मेरे दर को जलाया बाबा। जिस जगह अपने रुक रुक के इजाजत मांगी, जिस जगह अपने रुक रुक के इजाजत मांगी, वहां गुस्ताख मुसलमानों ने बेयत मांगी, कोई शोले तो कोई शोले तो कोई लकड़ियां लेकर आया, तेरी उम्मत ने मेरे दर को जलाया बाबा। अर्श और फर्श पे मोहसिन हुआ कोहराम बपा, अर्श और फर्श पे मोहसिन हुआ कोहराम बपा, जिस घड़ी रो के विलायत की शहीदान ने कहा, मुझको हंस हंस के जमा, मुझको हंस हंस के जमा ने ने रुलाया बाबा, तेरी उम्मत ने मेरे दर को जलाया बाबा, फिर वो जलता हुआ दर, फिर वो जलता हुआ दर मुझ पे गिराया बाबा, तेरी उम्मत ने मेरे दर को जलाया बाबा।
بابا کے جو گزری وہ مصیبت سن لو یا علی فاطمہ زہرا کی وصیت سن لو آج رخصت ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی آج رخصت ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی پردہ شب میں میری میت اٹھانا یا علی آج رخصت ہو رہی ہے تم سے زغرا یا علی پسلیاں توڑی گئی کیسے یہ بتلاؤں گی میں پسلیاں توڑی گئی کیسے یہ بتلاؤں گی میں ارے حشر کے میدان میں بھی اس حال میں آؤں گی میں ہاتھ پہلو سے نہ تم میرا ہٹانا یا علی آج رخصت ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی وہ مصیبت آپ نے اچھا ہوا دیکھی نہیں وہ مصیبت آپ نے اچھا ہوا دیکھی نہیں ارے اب میں سیدھے ہاتھ سے تسبیح پڑھ سکتی نہیں ایسا کن خود نے مارا تازیانہ یا علی آج رخصت ہو رہی ہے تم سے زغرا یا علی کہتی ہے زینب یہ مجھ سے دیکھ کر چہرہ میرا کہتی ہے زینب یہ مجھ سے دیکھ کر چہرہ میرا ارے آپ کے رخسار پر یہ نیل ہے کیسا پڑا ارے میں نے کھایا ہے تماشا مت بتانا یا علی آج رخصت ہو رہی ہے تم سے زہرا یا علی تازیانے کی اذیت کا اٹھانا ایک طرف تازیانے کی اذیت کا اٹھانا ایک طرف ارے وہ تماشے قتل محسن در جلانا ایک طرف سب سے مشکل تھا مگر
दरबार जाना याले आज रुखसत हो रही है तुमसे जगरायाले जब मेरी तलकीन पढ़ना याद कर लेना जरा जब मेरी तलकीन पढ़ना याद कर लेना जरा के दर के गिरने से मेरा बाजू भी है टूटा हुआ अरे मेरे जानों को जरा धीरे हिलाना याले आज रुखसत हो रही है तुमसे जगरायाले चाहे आ जाए कयामत मुझसे ये वादा करो चाहे आ जाए कयामत मुझसे ये वादा करो जब तलक मौला मेरे शब्बीर की मर्जी ना हो तब तलक मेरा जनाजा मत उठाना याले आज रुखसत हो रही है तुमसे जगरायाले जब से आई हूँ पलट कर फिक्र है मुझको यही जब से आई हूँ पलट कर फिक्र है मुझको यही अरे मैं तो पर्दे में गई फिर भी ज़ईफ़ा हो गई बेरिदा दरबार है ज़ैनब को जाना याले आज रुखसत हो रही है तुमसे जगरायाले हाथ पहलू पर रखे बोली तकल्लुम फातिमा मैं दुआ करती हूँ तुम आमीन कह देना जरा के जल्द जल्द आए मेरे महदी का जमाना याले आज रुखसत हो रही है तुमसे जगरायाले लब्बैक या हुसैन लब्बैक या हुसैन लब्बैक या हुसैन हुसैन यार लब्बैक या जहरा लब्बैक या जहरा उसको ले लो सबकी हल करो मुश्किल खुशहाली नारे हरे जिंदाबाद मोहम्मद सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आली मोहम्मद फातिहा
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الثقلين محبوب والمشرقين والمغربين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين على لعنة الله على أعدائهم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم نادي علي مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله يا الله يا الله بنبوتك يا محمد يا محمد يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي بسم الله الرحمن الرحيم يا مولاتي فاطمة أغيثني صلوات بر محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد إنا لله وإنا إليه راجعون سانس لینا بھی ایک قیامت تھا سانس لینا بھی ایک قیامت تھا درد ہوتا تھا ایسا سینے میں سانس لینا بھی ایک قیامت تھا درد ہوتا تھا ایسا سینے میں ہائے مشکل کشا کے ہوتے ہوئے مر گئی فاطمہ مدینے میں آج مدینے کے بے غیرتوں نے دختر رسول کو شہید کر دیا آج بھی کوئی حاجی حج پہ جاتا ہے تو حج سے واپس آ کے کہتا ہے کہ مدینے کی سڑکیں بڑی اچھی ہے مکے کے ایئر کنڈیشن بڑے اچھے ہیں مدینے کے سپیکر بڑے اچھے ہیں ارے کوئی تو غیرت مند حاجی ایسا بھی ہو جو حج سے واپس آ کے کہے یار محمد کی بیٹی کا قصور کیا ہے آباد ہے سارا مدینہ ویران ہے تو بس ایک زہرا کی قبر آج بھی سپاہی تازیانے لے کر قبر زہرا پر کھڑے ہیں وہاں نہ کوئی رو سکتا ہے نہ کوئی ماتم کر سکتا ہے ڈرتے ڈرتے ایک مومن دوسرے مومن سے اشارے میں کہتا ہے وہ جو سامنے پتھر پڑے ہوئے یہ ماں ہے حسن اور حسین کی ایک ایرانی شخص کا واقعہ ملتا ہے جو جنت البقیع کے پاس کھڑا ہوتا ہے جناب زہرا کی قبر کو دیکھتا ہے اور روتا جاتا تھا جناب زہرا کی قبر کو دیکھتا جاتا تھا اور روتا جاتا تھا اچانک وہ پیچھے مڑا رسول خدا کے روزہ کو دیکھ کے کہتا ہے یا رسول اللہ کبھی ایران آ کے دیکھو تمہارا ایک بیٹا ہمارا مہمان بنا تھا آؤ دیکھو ہم نے رضا کا روزہ کیسا بنایا ہے رو کے کہتا ہے کیا ہوتا گر تیری زہرا بھی ایران آ جاتی ہم بیٹیوں کے زیور بیچ کے تیری بطول کا روزہ تعمیر کروں ہائے زہرا دربار سے خالی واپس آئی ہے نا زہرا کیا ہے زہرا کا خالی واپس آنا کوئی نہیں جانتا ایک دربار سے خالی نہیں آئی ہے زہرا ایک دربار سے خالی نہیں آئی آدھی آدھی راتوں کو ایک ہاتھ پتلیوں پہ ہوتا تھا دوسرا ہاتھ علی کے بازو میں ہوتا تھا مدینے کے ایک ایک گھر میں جا کر دستک دیتی تھی اندر سے آواز آتی تھی کون جناب زہرا کہتی میں تیرے نبی کی بیٹی ہوں اندر سے آواز آتی زہرا کیوں آئی ہے جناب زہرا رو کے کہتی کیا میرے بابا نے علی کا بازو پکڑ کے نہیں کہا تھا من کنت مولا فہذا علی مولا لو عزادارو اب میں دربار پڑھنے لگا اس قوم کے رونے کو یہی بات بڑی ہے اس قوم کے رونے کو یہی بات بڑی ہے زہرا ابھی دربار میں حق مانگ رہی ہے لو عزادارو مولا حسن اور مولا حسین جیسے پاک گواہ ساتھ لے کر جناب زہرا دربار پہنچی لوگ کہتے ہیں کہ چار گھنٹے کھڑی رہی زہرا نہیں
चार घंटे तो सिर्फ इंतजार किया कि कब मेरा मुकदमा सुना जाए। चार घंटे इंतजार करती रही, सब बेगैरत बैठे रहे, नबी की बेटी खड़ी रही। चार घंटे के बाद उसने कहा कोई गवाह है तो पेश कर। पहले हसनैन आए, कहा ये तेरे बेटे हैं। फिर मौला अली गवाह बने, कहने लगे हम तेरे शोहर की गवाही नहीं मानते, कोई और तहरीर है तो पेश कर। जनाब जहरा ने कांपते हाथों से रसूल की तहरीर पेश की। उस बेगैरत ने तहरीर ली, कुर्सियों पे बैठ के सारे बेगैरत तहरीर पढ़ते रहे। जनाब जहरा चुप करके खड़ी रही, एक ने पढ़ के वो तहरीर दूसरे को दी, दूसरे ने पढ़ के तहरीर तीसरे को दी। ऐसे करके 400 बेगैरतों ने कुर्सियों पे बैठ के तहरीर पढ़ी। जहरा खड़ी देख रही थी, उतने में एक मलून उठा, उसने चपक के तहरीर ली। पहले उसने तहरीर के टुकड़े किए और सिर्फ सनद फाड़ी नहीं, पहले अपने नजीस मुंह से उस पर थूकता रहा। सनद के टुकड़े करके दरबार में उड़ा दिए, बतूल के बाल सफेद हो गए, कमर झुक गई। कभी मौला हसन का कंधा पकड़ा, कभी मौला हुसैन का कंधा पकड़ा। 18 साल की ज़ैफा जब घर आके अपने मुसल्ले पे बैठी, बीबी ज़ैनब की आवाज आई, ओ ज़ैफा वहाँ ना बैठो, वो मेरे अम्मा की बैठने की जगह। अब आज आई ज़ैनब मुझे पहचानो, मैं तेरी माँ ज़हरा हूँ। जनाब ज़हरा घर आ गई कि दरवाजे पे मुसलमान आ गए। कोई कहता है 300 लोग आए थे, कोई कहता है इतने लोग आए थे, कोई कहता है उतने लोग आए थे, लेकिन कितने लोगों का मजमा अकेली ज़हरा के सामने दरवाजे को अंदर धक्का दे रहा था, ये सिर्फ मेरा मौला जानता है। लेकिन हाँ, अभी बिन काब कहते हैं कि मैंने घोड़ों की टापों की आवाज सुनी, जब मैंने नेजों की झंकार सुनी, मैं घर से बाहर निकला तो क्या देखा कि लोगों ने अली के घर को घेरे हुए हैं, और सिर्फ दरवाजा नहीं जलाया। मौला अली ने दुआ सन में कुरैश में फरमाया, मेरा दरवाजा जला दिया गया, अली के घर की छत को तोड़ दिया गया, ज़हरा के घर की दीवारों को तोड़ दिया गया। लो आज़ादारों, जनाबे मोहसिन की शहादत पढ़ने लगा। दरवाजे के पीछे जनाबे ज़हरा खड़ी थी, बाहर से आवाज आई, अली को बाहर भेज वरना दरवाजे को आग लगा दूंगा। ज़हरा कहती, हया कर, मैं तेरे नबी की बेटी हूँ। फिर क्या था, कोई लकड़ी लाया, कोई हंटर लाया, कोई ताजियाने लाया, कोई पत्थर लाया, कोई तलवार लाया। जनाबे ज़हरा के दरवाजे को आग लगा दी, और सिर्फ लकड़ी का दरवाजा न था, सिर्फ लकड़ी का दरवाजा न था, उसमें लोहे की मेखे थी, उसमें लोहे की किले थी। आग में लोहे की मेखे जल के सुर्ख हुई, उतने में एक मलून ने दरवाजे को अंदर धक्का मारा। जलता हुआ दरवाजा, गिरती हुई ज़हरा, जलता हुआ दरवाजा, गिरती हुई ज़हरा। अभी ज़हरा जमीन पे नहीं आई थी कि कुनफुज़ हरामज़ादे ने ताज़ियाना ताजियाना उठा के रसूल की बेटी को ताजियाने मारे। फातिमा ज़हरा दरवाजे के नीचे तड़पने लगी, नीचे ज़हरा, ऊपर दरवाजा, ऊपर से बेगैरतों की फौजें गुजरने लगी। और जो जो हरामजादा दरवाजे के ऊपर से गुजरता था, अपने पैरों से बीबी पे हमला करते था। जनाब ज़हरा की आवाज आई, या अली मेरी पतलियां टूट गई, या अली मेरा मोहसिन शहीद। इतने मसाइब के बाद एक वो दिन भी आया, और शायद वो यही रात हो कि मोहम्मद का जिगर, अली के दिल का सुकून, मादर हसनैन इस दुनिया से रुखसत हो गई। जनाबे ज़हरा के जाने से अली टूट चुके। जिसे अभी भी रोना ना आया हो वो फर्जंदे ज़हरा अपने जमाने के इमाम से कुछ आंसुओं की भीख मांग ले। मैं जनाबे ज़हरा के 3 दर्द पढ़ूंगा। जनाबे ज़हरा के गमख्वारों, रसूल की बेटी के मातमदारों, इमाम हुसैन को मादर गिरामी का पुरसा देने आए हो ना, तो सुना, मैं जनाबे ज़हरा के 3 दर्द पढ़ूंगा। अगर दिल पे चोट लगे तो मातम करके उसकी दलील दे देना। पहला दर्द जनाबे ज़हरा का ये था कि बीबी ज़हरा कायनात की वाहिद मजलूमा है, कायनात की पहली मजलूमा है,
कि जिसे अली ने सात चादरों का कफन दिया गया है, जिसने हाय नहीं किया उसे शायद मजबूरी का पता नहीं। अली ने पहली चादर दी, बीबी फिजा तड़प के बाहर आई, रो के कहते या अली। फिजा रोती हुई बाहर आई, कहते या अली चादर लहू से भर गई है। अली ने दूसरी चादर दी, बीबी फिजा रोती हुई बाहर आई, कहते या अली जख्म बड़ा गहरा है। अली ने तीसरी चादर दी, बीबी फिजा कहते या अली बड़ी कोशिश की खून रुक नहीं रहा है। अली ने चौथी चादर दी, बीबी फिजा ने अली के कदमों पे हाथ रख के कहा या अली जहरा की पसलियां टूट चुकी है। अली ने पांचवी चादर दी, बीबी फिजा ने कहा या अली मेरी मजबूरी बन गई है, मैं चादरें बदलती हूँ, हुसैन की अम्मा का लाशा कांपता है, हुसैन की अम्मा का लाशा कांपता है। आवाज आती है, फिजा चादरें ना बदल, मुझे पापा को जख्म दिखाना है। दूसरा दर्द ये था कि जनाबे जहरा कायनात की पहली मजलूमा है कि जिसकी अली ने 40 कब्रें बनाई है। जिसको समझ नहीं आया उसके लिए वजाहत कर दूं, अली ने 40 कब्रें क्यों बनाई थी, और सिर्फ 40 कब्रें ही नहीं, अली हर रोज रात को जनाबे जहरा की कब्र पर ऊंची आवाज में कुरान पढ़ने के लिए जाते थे। एक रात अली जहरा की कब्र पर जा रहे थे कि ज़ैनब ने आके अली की अबा में हाथ डाला और पूछा, है बाबा आप हर रोज आधी रात को अम्मा की लहज पे जाके कुरान पढ़ते हो, इसकी वजह क्या है? अली रोते रोते जमीन पे बैठ गए, ज़ैनब को गले से लगा के कहा ज़ैनब मैं आधी रातों को जहरा की कब्र पर ऊंची आवाज से कुरान इसलिए पढ़ने जाता हूँ कि मदीने वालों को पता चल जाए कि अली जहरा की कब्र पर पहरा देते हैं, अली जहरा की कब्र पर पहरा देते हैं। ज़ैनब ने कहा कब्रे पे पहरे की क्या जरूरत है? अली ने कहा ज़ैनब जो मलून दरवाजे पे आग लेके आए थे उन्होंने ऐलान किया था कि वो जहरा का लाशा निकालेंगे। तीसरा दर्द क्या था कि जिस पे जमाने का इमाम भी खून रोता है। सुनो अजादारों, तीसरा दर्द ये था कि जब बीबी दरबार में गई थी, दरबार से लेकर शहादत तक, अब इस जुमले पर अपना चेहरा प्यारा ना करना, दरबार से लेकर शहादत तक बीबी जितनी भी देर जिंदा रही, बीबी ने अपने बेटों से पर्दा किया है। बीबी अपने बेटों से चेहरा छुपाती रही है। एक दिन हसन ने आके कहा अम्मा हमसे पर्दा क्यों करती हो, हम तो तेरे बेटे हैं, हमसे पर्दा क्यों करती हो? जहरा ने कहा मेरी मजबूरी है, जब मैं मर जाऊं मेरी मैयत में मेरा चेहरा देख लेना। बीबी की शहादत हुई, हसन ने कफन का बंद खोला, आवाज आई हुसैन मेरी तलवार ले गया, मैं उन बेगैरतों से पूछूं मेरी अम्मा का कसूर क्या था, मेरी अम्मा का चेहरा भी जख्मी कर दिया। हुसैन के मातमदारों, हुसैन को, हसन को, जनाबे ज़ैनब और कुलसुम को अम्मा जहरा का पुरसा देने आए हो ना, लो मैं जहरा के यतीमों का हाल सुनाता हूँ। बस मसाइल खत्म कर रहा हूँ। हुसैन को अम्मा जहरा का पुरसा दे देना, और जिसे रोना ना आए वो हाय जहरा करके रो ले। अज़ादारों, औलाद छोटी हो और बाप मर जाए तो माँ कैसे भी बच्चे संभाल लेती है, माँ बच्चे पाल लेती है, मगर औलाद छोटी हो और माँ मर जाए बाप बच्चे नहीं पाल सकता। और जब माँ को दफनाने के बाद पहली रात आती है तो उन छोटे छोटे बच्चों को रिश्तेदार अपने घरों में ले जाते हैं, और जब रात करीब आती है बच्चे अपनी माँ को ढूंढना शुरू करते हैं। हाय गुरबत अली, लेकिन हाय गुरबत अली, मदीने में कौन था जो अली के बच्चों को संभाले, कौन था मदीने में जो अली के बच्चों को संभालने आए। इधर मौला अली जहरा को दफनाने के बाद घर की तरफ वापस आए, मौला अली ने मुसल्ला बिछाया, अली नमाज शब के लिए खड़े हुए, जनाबे फिजा अली के सामने हाथ जोड़ के खड़ी हो गई, रो के कहती ओ कायनात के वारिस, ओ कायनात के वारिस, नमाज बाद में पढ़ना, एक बार चिराग रोशन कर। अली ने चिराग रोशन किया, बीबी फिजा की आवाज आई या अली वो देख ज़ैनब रो रही है, वो देख खाट पे तेरी कुलसुम सो रही है, वो दरवाजे पे मौला हसन तड़प रहे हैं,
ना तेरी जैनब गोद में सोई है, ना बीबी कुलसुम बिस्तर पे सोई है, ना हसन आज माँ के पहलू में सोया है। अली बेटियों को देख के रो रहे थे, या हफीजा की आवाज आई, या अली आपकी गुरबत की कसम, या अली आपकी गुरबत की कसम, मैं पूरा घर छान आई हूँ, मुझे हुसैन नजर ने मैं पूरा घर छान आई हूँ, मुझे हुसैन नजर नहीं आते। इधर अली ने तलवार को बेनियाम किया, अली मदीने की गलियों में आए, हुसैन नहीं मिले। इधर अली जन्नतुल बकी में आए, हुसैन माँ की कब्र पे मुंह रख के कह रहे थे, अम्मा घर वापस आ जा, अम्मा घर वापस आ जा, अम्मा देख दरवाजे पे भैया हसन तड़प रहे हैं, अम्मा उठ जा, अम्मा देख हुसैन प्यासा। मेरा दिल कहता है कि मौला हुसैन को अपनी सकीना याद आ गई होगी। हुसैन सोचते होंगे कि जहरा के बाद मेरा ये हाल है, तो मेरे बाद करबला में मेरी सकीना का क्या होगा। अम्मा के बाद मुझे नींद नहीं आती, मेरी सकीना कैसे सोएगी मेरे बगैर। मुझे तो कोई तमाचे भी नहीं मारता, मुझे तो कोई ताजियाने भी नहीं लगाता, लेकिन हाय मेरी सकीना। लो आजादारो, 18 साल की ज़ईफ़ा के मसाइब सुने, अब मैं हुसैन की 4 साल की ज़ईफ़ा के मसाइब सुनाता हूँ। हाँ आजादारो, जहरा 18 साल में ज़ईफ़ा हुई, तो सकीना 4 साल में ज़ईफ़ा हो गई। दिल पे चोट लगे तो माफ कर देना। लो आजादारो, अब करबला से शाम तक के मसाइब नहीं पड़ता, सिर्फ एक रिवायत और मसाइब तमाम। आ गया शाम का बाजार, सकीना साथ, पत्थरों की बारिश हुई, बीबी सकीना साथ, बागी बागी का शोर, जनाबे सकीना साथ, 15 अजाने अली की बेटियों ने दरबार के बाहर खड़े होके सुनी, सकीना साथ। आ गया यजीद का दरबार, अब मंजर क्या है, मलून तख्त पे बैठा हुआ है, सामने अली की बेटियां खड़ी हुई है, एक रस्सी है 18 गले हैं, एक रस्सी है 18 गले हैं, सबसे आगे बीबी फिजा, बीबी फिजा के पीछे बीबी जैनब, बीबी जैनब के पीछे बीबी कुलसुम, और सबसे आखिर में हुसैन की 4 साल सफेद बालों वाली बच्ची सकीना। हालत क्या है, हालत क्या है, कानों से खून जारी है, रुखसारों पे तमाचों के निशान है, कुर्ते का दामन जला हुआ है, कभी दायां पांव उठाती है, कभी बायां पांव उठाती है, कभी दायां पांव उठाती है, कभी गले पे हाथ रख के कहती है, भैया सज्जाद और कितनी देर खड़ा रहना है, मैं मर जाऊंगी। 7 घंटों के बाद सफीर रूम आगे बढ़ा, उसने यजीद से कहा, ओ जालिम, जुल्म की भी हद होती है, मैंने 9 मर्तबा देखा कि वो जो आखिर में सफेद बालों वाली बच्ची खड़ी है, उसने 9 मर्तबा थक के गिरने की कोशिश की, लेकिन उसके गले में रस्सी इतनी सख्त बंधी हुई है, उसे गिरने नहीं देती। यजीद को गुस्सा आया, वो बोला, उस बच्ची को मेरे सामने लाओ। लो अज़ादारो, बाप के कातिल के सामने हुसैन की 4 साल की बच्ची को लाया गया। यजीद ने सकीना से पूछा, तेरा नाम क्या है। यजीद ने सकीना से पूछा, ओ बच्ची तेरा नाम क्या है। सकीना के लब हिले मगर आवाज नहीं आई। फिर यजीद ने पूछा, ओ बच्ची मैं तुझसे पूछ रहा हूँ तेरा नाम क्या है। सकीना के लब हिले मगर आवाज नहीं आई। फिर कोशिश की, फिर लब हिले मगर आवाज नहीं आई। यजीद को गुस्सा आया, उसने जलाल में पूछा, ओ बच्ची मैं तुझसे पूछता हूँ तेरा नाम क्या है। सकीना ने बड़ी कोशिश की, फिर लब हिले मगर आवाज नहीं आई। यजीद को गुस्सा आया, उसने सिमर को इशारा किया, ओ तू देखता नहीं ये मेरी तोहीन कर रही है, मैं नाम पूछता हूँ ये नाम नहीं बताती। इतना सुनना था, सिमर लोहे का ताजियाना लेके आगे बढ़ा, सकीना के बदन में लर्जे आए, सज्जाद दौड़ के आए, कहा वो जालिम हया कर, मेरी बहन के गले में रस्सी इतनी सख्त है, वो सकीना सकीना बोल रही है मगर उसके गले से आवाज नहीं निकल रही। सज्जाद रिहाई के बाद जब करबला पहुंचे, अब्बास की कब्र पे कहते रहे, चचा अब्बास काश आप होते, सकीना की ये हालत न होती। اللہ لعنت اللہ علیہ القوم الظالمین ماتم حسن